आज हम जा रहे हैं नीला सांध, जो कि खन्ना पुल से थोड़ा सा आगे है रावलपिंडी में। सो लेट्स सी। बाइक रख के भी घसीटने लगा। अस्सलाम वालेकुम। तो हम पहुंचे नीला सांध। आती है मेरे निंजा टर्टल भी आए हैं ना। पहले ये जगह नहीं बनाई थी यार इन्होंने, ये खुली सी भी जगह है। वो जो उन्होंने बैठ के आप फिट है यार, जैसे पानी नजर आ रहा है साफ। चलो देखते हैं। वो ये तो भाई, वो ये तो हवा में भाई। किधर है ये? पिलर भाई, पिलर कड़े लोहे दे पिलर है। पिलर यूं कह रहा है कश्ती बन जाएगी, यूं कह रहा है कंक्रीट के पिलर हो। कश्ती बन जाएगी यार। देख व्यू है यार, अगले ने इधर व्यू बना दिया है ना। चिकन चीज है। अच्छा नान भाई उसने डाल दिया अंदर। कोई काम का लग नहीं रहा। माधवी आपको कैसा लगा? यार ठीक है, अभी एक दिन वाले लिए थोड़ी देर तक बताता हूँ। खत्म होने की बात आएगा। मजे क्या यार, मजा आ रहा है। तस्वीरें ज़रा पुरानी वाली हैं, गुजारा कर लो इससे। आपको सीन नहीं देखना ना, सीन तो नज़र आ रहा है ना, क्योंकि हम जब पहुंचे थे तो वो मगरिब हो गई थी और मगरिब के नीचे नहीं जा सकता था मैं। सो होप यू एंजॉयड, सी यू नेक्स्ट टाइम।